चढ़ाई है, टेढ़ी नहीं आया इससे। चलो किसी और ने देखनी खोल के चढ़ा के देख सकते हैं इसी को। बस अब हाथ से अब जो पीछे से आ रहा है पानी, ये है अपना सर्विस इसमें मिट्टी बैठ जाएगी धीरे धीरे। और पहले इसमें डालते हैं इससे पहले बराबर पे गंदा पानी आएगा, बराबर बैठ जाएगा।